अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, अब सब ठीक ठाक हो गए, खैरियत से हो गए जी। मैं आपका भाई उमर व्हील एमट वाला। ये आज हम अपने जैक ठीक करवा रहे हैं। इस जैक का ऑयल लीक हो गया था, ये पंप नहीं ले रहा था। इसको मुकम्मल खोल के ठीक किया जाएगा। जिस भाई ने भी अपना जैक ठीक करना होवे, इस तरह ये वीडियो देख के आप अपना जैक ठीक कर सकते हैं। वीडियो बनाने का मकसद ये है, जिस भाई का जैक में कोई मसला आवे, ये वीडियो देख के आप अपने जैक ठीक कर सकते हैं। मैंने तो इसको 2000 रुपये लेबर दी है। नेक्स्ट टाइम मैं आप खुद ही करूँगा इसको, जो भी मसला बनेगा। मैंने कहा नाज़रीन को भी चेक करवा दें किस तरह ठीक होता है, और आप भी चेक कर लेते हैं किस तरह। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह मैं अपना जैक खुद ही ठीक करूँगा। आप भी अपना जैक खुद ठीक करें। लो नाज़रीन, सारा जग खुल गया, इधर ऑयल वगैरह निकल गया सारा, और इसका सारा कुछ खुलेगा। अंदर से भी चेक करेगा, इसके वाशर वगैरह सारा कुछ खोल के नहीं डलेंगी। फिर इसका दोबारा इसकी सही होगी हर चीज़ की। ये देखो चाचा जी खोल रहे ने, और देखो खोल गई थोड़े सामने, चेक कर रहे हैं कि मसला आ रहा है कि नहीं। और रिंग में मसला आ रहा है, रिंग भी सैट कर रहे। ये अंदर एक वाशल होती है, वाशल का मसला सीगा, वाशल भी सेट करके लगा दिए। इसके अंदर आपने ब्रेक ऑयल डालना है, ठीक है। दूसरा 20-50 ऑयल नहीं डालना है, ना तो 10-40 डालना है। अगर आपके पास 5-30 गाड़ी का ऑयल पड़ा हुआ है वो डाल लें, नहीं तो ब्रेक ऑयल डालें, पतला ऑयल डालना है इंजन जैक के अंदर, फिर आपका जैक कामयाब रहेगा। नहीं तो 5-10 दिन चलेगा इसका, छल्ले वगैरह इसके दोबारा फट जाएंगे। ये हिसाब है।
लो नाज़रीन, ये गार्ड वालों का ब्रेक ऑयल है। अंकल ये खोल रहे हैं, खोल के ये इस कुप्पी में डालेंगे। ये पूरी कुप्पी डाल जाती है, एक जग में ना पूरी कुप्पी डलती है। 200-250 रुपये की आएगी, ज़्यादा महंगी नहीं आती, क्योंकि आपका जग भी कामयाब रहेगा। आपका जग के अंदर जो इसके अंदर पंप लगा होता है वो भी ठीक रहेगा। आपको बार बार इसकी लेबर नहीं देनी पड़ेगी जग ठीक करवाने की, एक दफ़ा लगेंगे और लगवा के आप सेट कर लें। इंशाल्लाह आपके कोई साल 6 माह ठीक चलेगा।